दोस्तों आज ये बंदा इस चीज़ से कुछ ऐसा बनाने वाला है जिसे आप वीडियो के अंत में देखकर चौंक जाएंगे। इसलिए मेरा रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखें। मुझे पता है आप अभी तक समझ नहीं पा रहे होंगे कि ये बंदा क्या बना रहा है, पर कोई बात नहीं, मैं आप डायरेक्ट दिखा ही देता हूँ कि ये बंदा क्या बना रहा है। लेकिन उस चीज़ को देखने से पहले भाई लोग, इस बंदे को उस चीज़ को बनाने में लगभग 2 दिनों का समय लगा था, पर आपको वीडियो को लाइक करने में 1 सेकेंड भी नहीं लगेगा। इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अब ये चीज़ लगभग बनकर तैयार हो चुका है। चलो इसकी टेस्टिंग करके देखते हैं। अरे ये कितना अच्छा वर्क कर रहा है।